कैसे हो? क्या करोगे जानकर? बस बता दो। जिंदगी चल रही है। कहाँ हो अभी? तुम्हारी यादों से बहुत दूर। माफ कर दो यार। माफ कब का कर दिया। एक बार मिलना चाहती हूँ। मिलकर क्या होगा जब रिश्ता ही नहीं है। क्या एक मौका नहीं दोगे? मौका बहुत दिया पर पर क्या? बोलो। बहुत ट्राई किया बट वन साइडेड एफर्ट्स यूजलेस होते। आई एम सॉरी। अब तो बता दो कहाँ हो। तुमने शायद सुना नहीं। क्या? तुम्हारी यादों से बहुत दूर, शायद खुद से भी बहुत दूर। तुम्हारी आवाज। रो रहे हो ना? नहीं तो चिल कर।